हेलो जी, कैसे हो? गुड इवनिंग फ्रेंड्स। अभी शाम का समय है, शाम के 5 बज गए हैं और मैं अभी कृष्णा को खिला रही हूँ। और देखिए मेरी कृष्णा की खांसी बिल्कुल ठीक हो गई है। सच में फ्रेंड्स ना, बिल्कुल ठीक हो गई है मेरी कृष्णा की खांसी। पूरे 1 महीने बाद मेरी कृष्णा की खांसी ठीक हुई है। सच में ना 1 महीना हो गया है, मैंने कम से कम 4-5 डॉक्टर चेंज कर दिए, अच्छे हॉस्पिटल में भी दिखाया, लेकिन फिर भी इसको ठीक नहीं हुआ है। तो आपको मैं आज बताती हूँ इसकी खांसी किस चीज़ से ठीक हुई है। तो प्लीज़ आप भी ज़रूर आजमाएगा, जिससे कि इसकी खांसी, किसी भी बच्चे को खांसी हो तो उससे ठीक हो जाए। तो मैं आपको अभी उसका पौधा बताती हूँ। तो क्या कौन सा पौधा है आप बने रहिए आज के मेरे ब्लॉग में, जिससे मेरी कृष्णा की खांसी ठीक हुई है। मुझे हमारी काकी जी हमारे पड़ोस में ही, तो उन्होंने मुझे बताया था कि एक दिन वो हमारे घर पे आई थी, तब मैंने पूछा था काकी जी वो कृष्णा को बहुत तेज़ खांसी हो रही है, ठीक नहीं हो रही है, मैं बिल्कुल परेशान हो गई हूँ, इसकी खांसी को कैसे ठीक हूँ। तो फिर उन्होंने मुझे बताया कि ये जो उड़ूसा का पौधा होता है ना, उड़ूसा का पेड़ भी होता है, बड़ा छोटा पेड़ भी होता है, उसके छोटे छोटे पेड़ भी होते हैं, बड़े पेड़ भी होते हैं। तो उनके जो बिल्कुल कोपले फूटी हुई होती है ना, बिल्कुल नए पत्ते जो बिल्कुल मुलायम होते हैं, जो ऊपर होते हैं, मतलब डाली के सबसे ऊपर वाले बिल्कुल मुलायम छोटे छोटे पत्ते, तो उन पत्तों का रस निकाल के उनको मतलब पीस के हाथ से या फिर किसी भी चीज़ में कूट कर उसका रस निकाल के 1 या 2 बूंद की रस की, और उसमें 1 चम्मच शहद मिला के बच्चे को आपको देना है। जैसे आप दवाई देते हैं ना सुबह शाम दिन को, उसी तरह से आपको 2-3 बार दिन में देना है। 3-4 दिन लगातार देने से इसकी खांसी ठीक हो जाएगी। तो आपको पता है मैंने 3-4 बार जिम हॉस्पिटल में दिखाया, और जो जवाहरलाल अस्पताल है ना हमारे अजमेर में बना हुआ है, विक्टोरिया, वहाँ भी दिखाया मैंने। उसके अलावा दोबारा दिखाती है, लेकिन ये डॉक्टर की हड़ताल चल रही है, इस वजह से दिखा ही नहीं पाई मैं। तो उसको ऐसे करके मैंने 3-4 बार उसको दिखाया, फिर भी ठीक नहीं हुआ। मैं परेशान हो गई थी, सच में बता रही हूँ। मतलब मैंने खुद ने मैं ना सच में खाना पीना छोड़ दिया था, मतलब घी वगैरह बादाम सब जो भी था ना, मतलब जो डिलीवरी के टाइम में खाते मैंने सब छोड़ दिया था। मैंने कहा कुछ भी बस मैं नहीं खाऊंगी, बस मेरा बच्चा ठीक हो जाए, इसकी खांसी ठीक हो जाए। बड़ी मुश्किल से सच में थक गई थी मैं इसकी खांसी, मतलब तो ये थी कि मतलब इसकी कैसे भी करके, मतलब जो भी होना बस सब दे रही थी, जो भी जिसने भी मुझे जो कहने का, इससे ठीक हो जाएगी, उससे ठीक हो जाएगी, उस डॉक्टर से ठीक हो जाएगी, इस डॉक्टर से ठीक हो जाएगी, इस हॉस्पिटल से ठीक हो जाएगी, सब जगह दिखाया, लेकिन फ्रेंड्स है ना, कहीं भी इसकी खांसी में मुझे कोई भी फ़र्क नहीं लगा। मतलब फ़र्क तो पड़ा वैसे, मतलब 1 दिन 2 दिन ठीक हो जाती थी इसकी खांसी, मतलब पूरी तरह ठीक नहीं, मतलब हल्का चलने लग जाती, 2-3 बार चलती रात को, लेकिन 2-3 दिन बाद में फिर वापस चलने लग जाती। लेकिन फ्रेंड्स मेरी काकी जी की आज, मतलब भगवान, मैं इतनी दुआ करती हूँ कि उसको मेरी उम्र भी लग जाए। मतलब उन्होंने मुझे ये दवाई बताई, आज अगर वो नहीं बताती तो पता नहीं इसकी खांसी ठीक होती या नहीं होती। तो फिर उन्होंने ये दवाई बताई मुझे उड़ीसा के पत्ते की बनाने की। तो मैं आपको उड़ीसा के पत्ते बताती हूँ किस तरह के होते हैं, तो आपको मतलब कहीं भी आपके काम आएगी। फ्रेंड्स मैंने सोचा आज इसके ऊपर एक व्लॉग बना ही देती हूँ, क्योंकि जिस चीज़ से आज मेरे बच्चे की खांसी ठीक हुई है, आज पता नहीं कभी आपके भी बच्चे या किसी पड़ोस में किसी को भी ऐसी खांसी हो जाए जो बिल्कुल ठीक नहीं हो रही है, कब्ज़ हो रहा है। क्योंकि इसकी छाती में बहुत ज़्यादा कफ जम गए थे, तो वो निकल ही नहीं रहे थे। मैं पूरी तरह सच में हिम्मत हार चुकी थी सच में फ्रेंड्स। बस भगवान से यही दुआ करती थी कि भगवान, मतलब कोई भी चीज़ नहीं है मेरे पास जिससे मैं इसकी खांसी कैसे ठीक करूँ, मेरे पास कुछ भी नहीं है इस देने का। बस अब आपने इसे दिया है तो बस आप ही की जिम्मेदारी कि आप इसे ठीक करो। लास्ट बार में मेरे सच में वो काकी जी आने के लिए वो आई, उन्होंने ये मुझको बताया, खांसी ठीक हो गई। वो इसलिए आई थी क्योंकि हमारा ना धान है ना बहुत ज़्यादा भीग गया था, क्योंकि बरसात आई हुई थी ना बहुत ही ज़्यादा तेज़। तो उस बरसात के अंदर हमारा धान बहुत ज़्यादा भीग गए थे, वो इसलिए वो पापा से पूछने आई थी कि आपका कितना धान ख़राब हुआ है, कितना बचा है। तो इस तरह से तो बातें बातों में बस मैंने यही कह दिया कि इसको बहुत तेज़ खांसी हो रही, तो उन्होंने मेरे को ये बताया। और फिर मैंने मेरे बच्चों को 3-4 दिन लगातार दिया मैंने, जिससे कि इसकी खांसी पूरी तरह से ठीक हो गई है फ्रेंड्स। और आप सभी, तो मैं आप सभी को बताऊंगी जिससे कि आपके भी कभी काम आए किसी के फ्रेंड्स के। तो मैं कृष्णा को भी उठा ही लेती हूँ, साथ में ले चलती हूँ उसको। चलेगा तो मेरे साथ में? अच्छा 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 अच्छा। इसको बिल्कुल खांसी नहीं चल रही है, तो चलते हैं हम। मैं कृष्णा को अपनी गोद में उठा लेती हूँ पहले। आजा आस ओ मत तो हम
बातें करते करते चलते हैं। हमारे के ना सच में ना सारे पेड़ उखाड़ दिए थे, बस एक पेड़ था वो उखाड़ दिया था उसे, तो उसके अंदर है ना वो थोड़ा सा रह गया था, मतलब उसकी जड़ थी ना वो रह गई थी, तो उसकी वजह से वो वापस फूट गया था और काफ़ी उसमें पत्ते कोपले निकल गई थी। तो मैं आपको बताती हूँ, बकरी हमारी इधर देखो, ये पूरा रचके का खेत है। और दिखाती हूँ आपकी हमारी अनार कितनी बड़ी हो गई है। उस दिन आपको दिखाई थी व्लॉग में, तो उसमें तो फूल निकल रहे थे, तो आज देखो इसमें सब में फूल में अनार लग गई है। देखिए सारे में अनार लग गई, जितने भी फूल थे ना सारे में अनार। फ्रेंड्स ये हमारा बाड़ा है, इसी में देखो ये हमारी भैंसियाँ वगैरह बंधी हुई है। और ये इधर का जो पीछे वाला गेट है ना, तो उसी के पास ये एडूसा का पेड़ लगा हुआ था। तो पहले ये मतलब ट्रक व्रक या ट्रैक्टर कुछ भी आता था ये अड़ता था, तो इसलिए पापा ने इसको काट दिया है। तो ये देखो ये वापस फूट रहा है एडूसा का पेड़। इसमें ये देखो जो ये कोपले टूटी हुई है ना, ये मैं ही तोड़ के ले गई थी। देखो एक इसकी टूटी हुई है, एक इसकी, तो मैं ही तोड़ के ले गई थी इसे और मैंने कृष्णा को दिया है। उसके देखो कैसे पत्ते होते हैं ये वाले। ये जो ऊपर की कोपले नहीं, ये बिल्कुल देखो मुलायम मुलायम, इसी तरीके बिल्कुल बिल्कुल मुलायम सॉफ्ट होती है। तो यही वाली आपको इसको देना है। तो आपको देना कैसे है, जैसे मैंने आपको पहले बताया, इसके 3-4 पत्ते हैं, उनको तोड़ लेते हैं। 3-4 पत्तों को तोड़ के फिर उसको कूट के और उसके 2 या 3 बूंद, अगर छोटा है बिल्कुल बच्चा जैसे मेरे कृष्णा है वैसे, तो 2-3 बूंद उसके एडूसा के पत्ते की रस की और 1 चम्मच शहद, और जिससे बच्चा ले सकें, जैसे हम दवाई देते हैं 2 ml 5 ml, तो उसी तरह से बिल्कुल छोटा है बच्चा तो उसको 2 ml ही बहुत है। उसी तरह से दिन में 2-3 बार उसको दे, बिल्कुल खांसी ठीक हो जाएगी। सच में मुझे भी है ना अफसोस हो रहा है, क्योंकि मैंने भी कभी नहीं दी, लेकिन मैंने इतनी ज़्यादा थक गई थी कि मेरे को कुछ भी दवाई बताई तो मैं सब देने के लिए तैयार हो गई थी। तो जैसे ही उन्होंने बताई तो मैंने कृष्णा को उसी दिन से देना शुरू किया। 3 दिन लगातार दिया और मेरी कृष्णा की खांसी बिल्कुल ठीक हो गई है, कुछ भी नहीं चल रही है। तो थैंक यू, आज के व्लॉग इतना सही है। मिलती हूँ आप सभी को नेक्स्ट व्लॉग में। और सच में जो मैंने बताया है उसे यूज़ ज़रूर करना, किसी को भी खांसी हो जाए, बड़ों को भी काम करेगी, छोटों को भी, ठीक है।